हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स। फ्रेंड्स, सर्दी का मौसम शुरू हो गया है और सर्दी आते ही एक कॉमन प्रॉब्लम है जो कि हम सभी को फेस करनी पड़ती है और वो है खांसी और जुकाम। खांसी और जुकाम मौसम बदलने के साथ ही सबसे पहले आ जाता है और खास करके बूढ़ों और बच्चों में ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही जल्दी होती है। फ्रेंड्स, देखा जाए तो कफ और कोल्ड एक बहुत ही मामूली सी बीमारी है, लेकिन अगर इसका समय पर इलाज ना किया जाए तो ये ज़्यादा गंभीर भी बन सकती है, ज़्यादा आगे चल करके प्रॉब्लम दे सकती है। फ्रेंड्स, वैसे तो सर्दी खांसी की कई मेडिकेशन अवेलेबल है, सर्दी खांसी की कई दवाइयाँ हैं, लेकिन फ्रेंड्स मैं ऐसा मानती हूँ कि सर्दी खांसी में घर की बनी हुई दवा जो कि नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाई जाती है वो ज़्यादा असरदार होती है और उसके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं। तो बच्चे और बड़े सभी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको लेने के बाद इमीडिएटली आपको सर्दी खांसी से बिल्कुल राहत मिल जाएगी। चलिए देखते हैं ये रेमेडी किस तरह से बनाई जाती है। अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही नीचे बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करिए जिससे मेरे आगे की वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए सबसे पहले एक कटोरी ले लेंगे। इसमें हम 1 चम्मच तुलसी का रस डालेंगे। तुलसी के पत्तों को पीस करके आप उसका रस निकाल लीजिए। सर्दी और बुखार के लिए तुलसी की पत्तियों का इस्तेमाल करना बहुत ही फायदेमंद होता है। तुलसी का पौधा लगभग हर घर में बिल्कुल आराम से मिल जाता है और तुलसी की पत्तियों में बहुत सारे आयुर्वेदिक गुण होते हैं। साथ साथ ही तनाव, सिर दर्द और इन्फेक्शन से लड़ने में भी काफ़ी मदद करती है और ख़ास करके तुलसी की पत्तियों का रस बहुत ही फायदेमंद होता है। अब तुलसी के रस में हम डालेंगे 1 चम्मच अदरक का रस। फ्रेंड्स, जिंजर यानी कि अदरक हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। अदरक में बहुत सारे फेनोलिक कंपाउंड्स होते हैं जैसे कि जिंजरॉल, शेगॉल और पैराडॉल, जो कि एंटीऑक्सीडेंट, एंटी ट्यूमर और एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं, जो कि नौसा, मॉर्निंग सिकनेस और पेन में राहत दिलाते हैं। इस जिंजर में हीलिंग कंटेंट होता है यानी कि हीलिंग पावर होता है, जो कि कई बीमारियों को ट्रीट करता है जैसे कि मॉर्निंग सिकनेस, मसल्स पेन, आपको सॉर थ्रोट है, गले में इन्फेक्शन है, या फिर आपका गला काफ़ी समय से दर्द हो रहा है, या आपकी पुरानी खांसी और सर्दी नहीं जा रही है काफ़ी समय से, तो अदरक इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। अब इसमें हम 1 चम्मच शहद डालेंगे। फ्रेंड्स, शहद गले की अकड़न को दूर करती है। आपको खराश हो, खांसी जुकाम हो या गले में दर्द हो तो शहद लेने से उससे काफ़ी आराम मिलता है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पिसा हुआ गुड़। फ्रेंड्स, गुड़ हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। स्पेशली सर्दियों में गुड़ हमारी बॉडी को गर्मी देता है। इसमें काफ़ी मात्रा में विटामिन सी और आयरन होता है और जो कि बॉडी के रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स और गले के इन्फेक्शंस यानी कि थ्रोट प्रॉब्लम से हमें छुटकारा दिलाता है। फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी मात्रा में मिनरल्स होते हैं जैसे कि आयरन, मैग्नीशियम, जिंक, सेलेनियम, पोटेशियम और काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं और बीमारियों से लड़ने में हमारी मदद करते हैं। इसके अलावा गले की ड्राइनेस को ये ख़त्म करता है और हमारे गले में अगर इचिंग हो रही है या सोर थ्रोट की प्रॉब्लम है तो उससे भी हमें छुटकारा मिलता है। अब हम इसमें डालेंगे 2 चुटकी के बराबर काली मिर्च। फ्रेंड्स, ब्लैक पेपर में काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हमारे गले में बनने वाले बैक्टीरिया को ख़त्म करते हैं। फ्रेंड्स, काली मिर्च की तासीर काफ़ी गर्म होती है जो कि हमें गले के इन्फेक्शन से और सोर थ्रोट से यानी कि गले की अकड़न और दर्द से छुटकारा दिलाती है। फ्रेंड्स, अब इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी रेमेडी तैयार हो गई है। इस रेमेडी को हमने दिन में 3 से 4 बार लेना है, खास करके रात को सोते समय और सुबह इसको बिल्कुल खाली पेट हमने लेना है। और बच्चों को ये आप दिन में कई बार थोड़ा थोड़ा करके अपनी फिंगर से चटा सकते हैं, इससे उनको सर्दी खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। फ्रेंड्स, ये नुस्खा इतना इफ़ेक्टिव है कि इसमें आपको 1 से 2 दिन के ही अंदर सर्दी खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा और आपकी सर्दी, बहती हुई नाक या फिर आपकी छाती में कफ जमा हुआ हो, आपको गले में खराश हो, दर्द हो, अकड़न हो, गले और जुकाम की कोई भी प्रॉब्लम से, सर्दी खांसी से ये आपको
छुटकारा दिलाती है। फ्रेंड्स, एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि इस दवा को लेने के बाद में आप 1 घंटे तक पानी बिल्कुल ना पिएं, ताकि ये इसका जो असर है वो गले में रहे। और तो इस रेमेडी को आप दिन में 3 से 4 बार ले लें और 2 ही दिन में आपका जुकाम एकदम खत्म हो जाएगा और आपको खांसी और गले के दर्द में भी बिल्कुल आराम मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ये दवा बहुत ही ज्यादा असरदार है और मिनटों में आपको इससे सर्दी खांसी से बिल्कुल छुटकारा मिल जाएगा और इसे बच्चों और बड़ों दोनों को दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी नेचुरल रेमेडीज हैं जिसको इस्तेमाल करके आपको सर्दी खांसी से तुरंत राहत मिल जाती है। फ्रेंड्स, सर्दी खांसी में विटामिन सी बहुत जरूरी होता है। इसके लिए आप आंवला या फिर नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी कर लीजिए और उसमें 1 चम्मच शहद और नींबू का रस डाल करके लेने से भी सर्दी खांसी में बहुत ही ज्यादा आराम मिलता है। इसके अलावा छोटे बच्चों को सर्दी खांसी में दूध देने से उन्हें कफ की प्रॉब्लम हो जाती है, तो बच्चों को आप सादा दूध देने की बजाय हल्दी वाला दूध दीजिए। हल्दी वाला दूध पीने से छाती में जमा कफ निकल जाता है और इससे सर्दी खांसी में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। फ्रेंड्स, नेचुरल चीज़ें हमेशा बहुत ही अच्छी होती हैं सेहत के लिए और इसका असर भी बहुत ही जल्दी होता है। इसके अलावा इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता और ये हमारी सेहत को नुकसान नहीं पहुंचाती। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की मेरी वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे और भी लोग इससे फ़ायदा ले सकें। मैं फिर से न्यू वीडियो के साथ आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए